अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मैं हूं मुश्ताक खटक। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल मुश्ताक बर्ड्स एकेडमी। पिछली वीडियो में से एक वीडियो में मैंने आपको दिखाया था, इस मशीन के हवाले से ब्रीफिंग दी थी, इसकी फंक्शनैलिटी के हवाले से। ये जो सामने आपको मशीन नज़र आ रही है, ये वाली मशीन की बात कर रहा हूँ। ये है सीड क्लीनर मशीन, दाना छानने की मशीन। काफ़ी दोस्तों ने मुझे फ़ेसबुक पे, व्हाट्सएप पे कमेंट्स में ये चीज़ बोली कि दाना छान कर भी दिखाएं। तो ये देखें, ये बोरे देख रहे हैं आप, 1 2 3 और ये थोड़ा सा आधा है तकरीबन। तो ये बोरे इस वक्त जमा हो चुके हैं, जो कि मेरी तमाम कॉलोनी का वेस्टेज है, कचरा है। इनको मैंने जमा कर लिया है। तो आज मैंने ये दिन मुकर्रर किया है कि आज का दिन इस कचरे में से साफ़ दाने को, काबिल इस्तेमाल दाने को अलहदा करना इस मशीन के थ्रू। इंशाअल्लाह मैं आज ये काम करूँगा और इसमें से आप देखेंगे कि कितनी वाफिर मकदार में बेहतर दाना जो ख़ुराक के काबिल है वो निकल के सामने आएगा। तो मैं इस दाने से स्टार्ट ले लेता हूँ। इसमें कम भी है, ठीक है। इस बोरे में से मैं आपको इस मशीन के थ्रू कचरा अलग और दाना अलग करके दिखाऊंगा। जो लोग सोच रहे हैं ये मशीन हमारे पास नहीं, अब हम क्या करें, देखें आपके पास और जुगाड़े हैं। मैं बता देता हूँ, ज़रूरी नहीं है आपके इतने बोरे के बोरे दाने निकल रहे हो। हर बंदे ने सैकड़ों पेयर नहीं रखे होते, किसी ने 10 5 25 30 पेयर ऐसे भी रखे होते हैं। कोई वीकली बेसिस पे सफाई करता है, कोई मंथली बेसिस पे सफाई करता है। अगर आपका दाना कम है, बस यूँ समझ लें, अगर आपका दाना कम है जो इजीली हो सकता है, तो फिर आपका ये है कि आप एडिशनल फ़ैन ले लें, जो खड़े हुए नहीं होते स्टैंड के पंखे, वो ले लें। उसकी स्पीड को एक ऐसी हद तक मुकर्रर कर लें, फ़िक्स कर लें कि जिस हवा के प्रेशर से आपको लगता है कि वो हवा दाने को अलग फेंक रही है और कचरे को अलग फेंक रही है, वो फ़िक्स कर लें। वो एयर प्रेशर फ़िक्स कर लें, उससे भी आप कर सकते हैं। वो क्या होता है, फिर आप 2 तशले ले लें, एक तशले में कचरा रखें, नीचे वाले तशले में ऐसे उसको गिराएं, बीच में से हवा उसको प्रेशर देगी, कचरा दूर हो जाएगा। एक तरीका ये है। दूसरा तरीका ये है कि आपने देखा होगा हमारे घर की ख़वातीन जब दाल चावल ये चीज़ें छानती हैं तो एक तशले में वो डाल लेती हैं और उसको फिर उछाल के मुंह से ही फूके फूके मारती रहती हैं। तो वो तरीका भी कर सकते हैं। अगर दाना कम है, अपनी फूक मारें अगर फेफड़े में ज़ोर है। अदरवाइज़ फूक नहीं मार सकते तो कोई भी, जैसे हम बारबेक्यू करते हैं तो हमारे पास एक फ़ैन होता है, हाथ से झलते हैं, कोई गत्ता होता है, आप उस तरह का गत्ता भी ले सकते हैं। एक हाथ से तशले से दाने को नीचे गिराएं, दूसरे हाथ से पंखे का प्रेशर दें, हाथ के पंखे का, गत्ते का, प्लेट का, किसी भी तशले का, थाल का, कुछ भी प्रेशर दें। वो प्रेशर इतना दें कि कचरा उसमें से अलग हो जाए, दाना अलग हो जाए। वो जुगाड़े भी आप किसी हद तक कर सकते हैं। मशीन जो है वो प्रॉपर रिज़ल्ट देती है 100%, क्योंकि वो अलग कर देती है। तो अभी चलता हूँ, मैं आपको थोड़ा सा दिखाता हूँ कि किस तरह से ये दाना अलग हो रहा है और कचरा अलग हो रहा है। तो दोस्तों, ये कैमरा मैं इस एंगल पे ले आया हूँ जहाँ पे आपको ट्राइपॉड दिख रहा था। ये है मशीन, ठीक है। और इसका वाइट तार देख रहे हैं, ये साथ पे जो वाइट तार जा रहा है, ये ऊपर जाके बोर्ड पे कनेक्ट है जहाँ से इलेक्ट्रिक सप्लाई इसको आ रही है। अच्छा, मेन चीज़ें क्या हैं, देखें, स्टार्ट करने से पहले सबसे पहले आपको मास्क लेना है ताकि आप अपने मुंह नाक को ढक लें, ताकि इससे आने वाली गंद कचरा होगा वो आपके फेफड़ों तक ना जा सके और आप अपनी सेहत का सबसे पहले ख्याल रखेंगे। उसके बाद आपने कपड़े ऐसे लेने के, शर्ट जो है वो फुल स्लीव्स हो, ठीक है, पूरी आस्तीनों की शर्ट लें। ट्राउज़र भी जो है, ट्राउज़र जीन्स जो भी लेते हैं, बस कपड़े ऐसे लें जो मैले हों, जिनको वैसे भी धोना हो तो आप सोचें कि चलो धोना वैसे ही है। पहले तो चीज़ चाहिए वो ये बोतल इस तरह की काट लें, जैसे मैंने काट के रखी है। मेरा दाना ज़्यादा होता है तो ये मैंने बोतल रखी हुई है, ठीक है। ये देखें, इसको काटा हुआ ये रखी हुई है। अब इस बोतल को मैं यहाँ पे फंसा देता हूँ ऐसे। उसके बाद क्या चाहिए आपको, आपने फ़ैन की स्पीड को मैनेज करना है। अब मैं आपको दिखाता हूँ फ़ैन है किधर भाई। ये देखें, ये फ़ैन है। अब मैं वहाँ पर बटन दबाऊँगा तो ये फ़ैन स्टार्ट हो जाएगा। मैं ये भी दिखा देता हूँ आपको। तो मैं बोर्ड के पास आ चुका हूँ। अब मैं बोर्ड के बटन को, यानी इलेक्ट्रिक सप्लाई, इसको देने जा रहा हूँ और ऑन कर रहा हूँ बटन को। आप देखेंगे तो पंखा चलने लग जाएगा। 1 2 3, ये देखा आपने कि ये फ़ैन स्टार्ट हो गया है। अब फ़ैन स्टार्ट होने के बाद हमने इसमें थोड़ा सा दाना डाल के सिर्फ ये चेक करना है कि आया इस फ़ैन की स्पीड, यानी इसका एयर प्रेशर उतना है कि दाने और कचरे को ही सिर्फ अलग करे। ऐसा तो नहीं है कहीं इतना तेज़ हो कि कचरे के साथ दाने को भी प्रेशर से उस बॉक्स में फेंक दे जिस बॉक्स में कचरे को जाना है। तो इसका थोड़ा सा ट्राई लेते हैं हम, ठीक है। शुरू में थोड़ा सा दाना डाल के ही अंदाज़ा हो जाता है। तो चलें, मैं इसमें थोड़ा सा दाना डालता हूँ और फिर चेक करता हूँ और आपको भी दिखाता हूँ। इस डब्बे में थोड़ा सा दाना जो है निकाल लिया है डेमो पर्पस के लिए, ठीक।
अब ये जो बॉक्स हैं इसके, ये देखें, इसमें जो दाना है वो साफ़ दाना गिरना चाहिए और इसमें कचरा गिरना चाहिए। ठीक है, दोनों खाली हैं। अब मैं इनको बंद कर देता हूँ। अच्छा, तो व्यूअर्स, मैंने फ़ैन एडजस्टमेंट कर ली है, ठीक है, और ये स्टैंडर्ड की जो रिक्वायर्ड होती है वो मैंने फ़िक्स कर ली है। अब मैं आपको प्रोसेस करके दिखाता हूँ। यहाँ भी देखें सॉर्ट आउट हो रहा है, कचरा अलग दाना अलग। देख रहे हैं, दाना ये गिर रहा है, कचरा ये जमा हो रहा है। ठीक है जी, अब मैं आपको दिखा देता हूँ कि एडजस्टमेंट के बाद क्या रिज़ल्ट है और क्या चाहिए था। ये देखें, मैं आपको फोकस करके दिखाने की कोशिश करूँ। ये देख रहे हैं आप, काफ़ी हद तक दाना जो है इसमें निकल आया है। ये देखें रहे हैं, बारीक कंगनी है और बीठे हैं। बीठे किस तरह से लगूंगी उसकी जुगाड़ मैं आपको बता दूंगा। फ़िलहाल आपको ये दिखाना है कि देखें एडजस्टमेंट के बाद रिज़ल्ट्स क्या आया और किस हद तक दाना हम वेस्टेज में डाल देते हैं। आप ये देखें, ये इतना बड़ा है, इतना दाना निकला है, और ये है असल एक्चुअल जो वेस्टेज है वो ये है। देखें, जो इसका छिलका होता है कंगनी का और किसी भी दाने का छिलका, ये देखें, ये देख रहे हैं, कवर है, ये सिर्फ कवर है। और ये देखें कितना हल्का है वज़न में। ये टप रखा हुआ है, इस टप को मैं ले आऊँगा यहाँ पे और ये दोनों बॉक्स हटा दूँगा मैं, ये वाला और ये हटा दूँगा। जो दाना निकलेगा वो टप में गिरेगा और जो कचरा निकलेगा वो एक बोरे में गिरेगा। तो मैं जुगाड़ सेट करता हूँ, उसके बाद आपको एक नज़र दिखा दूँगा। कचरा इस बोरे में जमा होगा, दाना इसमें आएगा, ये खाली है। ये देख लें भाई, ये मैं डालना शुरू कर रहा हूँ। आपने ख़ुद ही गौर करना है भाई। ये देखें, ये इसमें जा रहा है बोतल में और अब नीचे से आना शुरू हो जाएगा। आप देख रहे हैं नीचे दाना आ रहा है। मैंने ज़्यादा डाला था तो किसी हद तक मुझे लग रहा है कि इसमें थोड़ा बहुत छिलके भी आ रहे हैं, मगर वो दूसरे राउंड में पूरे हो जाएंगे। तो जनाब, ये दूसरे राउंड के लिए मैं इसमें कचरा डाल रहा हूँ ताकि हमें फ़ाइनल रिज़ल्ट मिल जाए और हमें दाना मिल जाए। तो दोस्तों, दूसरा राउंड भी हो चुका है। अब आपको एंडिंग रिज़ल्ट की तरफ लेके जाऊंगा। जब तक मैं ये सारा जो है कंप्लीट कर लेता हूं, उसके बाद एंडिंग रिज़ल्ट पे आते हैं। अगर अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरा चैनल सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। ये वो दाना है जो छन चुका है और छनने के बाद एक दफ़ा का और राउंड इस पर लगा है, यानी डबल राउंड लगा है। ठीक है, और दिन में शुरू हुए थे तो अंधेरा हो चुका है। बहुत सारे भाई सोचेंगे कि यार अब क्या करें, ये तो गंदगी और दाना दोनों ही आ गया है। ठीक है, गंदगी और दाना दोनों आ गया है, तो मैं उसका भी हल बताता हूँ। मगर पहले मैं आप लोगों को ये बता दूँ कि भाईजान, ये लगभग जो है ना, ये पूरे टप में जो है आप लोगों को फ़ील हो रहा होगा या नहीं, ये कम से कम भी इसमें 30 किलो के करीब दाना होगा। 25 से 30 किलो के करीब कंगनी का दाना होगा जो वेस्टेज में फेंक दिया जाता है। जो 115 रुपये किलो इस वक्त बारीक कंगनी है। 115 को मल्टीप्लाई में कर दूं अगर 30 केजी से, तो 3450 रुपये का ये दाना बनता है जो कि कचरे में जाने वाला था। अब बहुत सारे भाई बोलेंगे यार अगर 30 केजी है तो इसमें तो ये कचरा भी है, भीटे भी हैं। तो भाई इसको अब हम कर लेते हैं 25 केजी, 5 केजी यूँ समझ लें कि भीट वगैरह भी जो नेक्स्ट स्टेप में दिखाऊंगा उसमें। तो हम 115 को अगर मल्टीप्लाई करें 25 से तो 2875 रुपये बनते हैं। कम अमाउंट तो ये भी नहीं है।
अब मैं कहता हूँ कि यार चलो अगर इसको और छान लिया जाए तो ये 20 केजी अगर निकलता है तो 115 को मल्टीप्लाई करें 20 से तो 2300 रुपये का ये दाना बनता है। तो 2300 का दाना मैं कई अरसे तक कचरे में फेंकता आया, और बहुत सारे जो फार्मर हैं जिनके बड़े बड़े सेटअप हैं वो शायद इस वक्त भी ये गलती कर रहे हों कि मेरे 400 से लेके 500 पेयर जिन कॉलोनियों में हैं, टोटल पेयर बता रहा हूँ 400 से 500 पेयर के लगभग उनका कचरा था। तो डेढ़ से 2 महीने में ये बचत इसमें से मैंने बना ली है। अब मैं आपको बता दूं, मैंने अमाउंट तो बता दिया कि कितनी सेविंग होती है। अब मैं आपको ये बता देता हूँ कि इसमें से अब बीठे अलग कैसे होंगी या क्या करना है क्या नहीं करना, तो वो भी मैं बताता हूँ। देखो सबसे पहले मैं इस टब में जो ये आइटम पड़ा है ना, इसको मैं एक बोरे में, वो बोरा दिख रहा है उस बोरे में डाल देता हूँ ताकि फिर आपको वाज़े दिख जाए कि नेक्स्ट स्टेप पे करना क्या है। देखें ये एक बर्तन है, ठीक है, ये आपको बाज़ार में मिल जाता है, बुध बाज़ार, इतवार बाज़ार, कोई भी ऐसा स्टोर जहाँ पे किचन का सामान मिल रहा होता है। तो ये मेरे ख्याल में ग़ालिबन दाल और चावलों का होता है उसके लिए कि उसको रख दिया, और इसमें सुराख होते हैं, इससे पानी नीचे बह जाता है। तो ये देखें मैंने एडिशनल इसमें सुराख भी किए मैं कीलों की मदद से, ठीक है, कीले मार मार के जो है ना मैंने मतलब इस हद तक सुराख किए हुए हैं कि उसमें से कंगनी ही पास हो सके, बाकी कंगनी से मोटी चीज़ पास ना हो सके। आओ आपको डेमो दिखाता हूँ ज़रा। तो मेरे भाई देख रहे हो, ये आ गई है साफ़ सुथरी कंगनी। तो कुछ भी जो है मुश्किल नहीं होता, इंसान सिर्फ मेहनत करने वाला हो। तो दोस्तों मेरे चैनल पे जो नए हैं और जो पुराने हैं और उन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया, तो दोनों से रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफ़िज़।